हेलो एवरीवन। सो यस्टरडे वी स्टडीड समथिंग इन द समथिंग अबाउट द सिक्स चैप्टर विच इज बिगिनिंग विद सी प्लस प्लस। ठीक है, सो वी स्टडीड समथिंग अबाउट द सी प्लस प्लस इन आवर लास्ट क्लास। टुडे बेसिकली आई विल शेयर यू द स्क्रीन। ओके, सो टुडे बेसिकली आई विल शो यू द बुक एंड फ्रॉम द बुक आई विल revise all the concepts which we had discussed, so that you will also get to know, that you will get the confidence that okay, you are basically covering the books. Okay, so along with that explanations I will also show you the PDF. So let me share the screen. I am showing the PDF and from that we will see that what are the topics we have covered in our last class, and we will discuss the things then. So sharing the screen. Yeah, so probably you can see the sixth chapter, which is beginning with C++. Okay, so this is the chapter six, and the name of the chapter is beginning with C++. So probably you can rotate your or change the orientation of your mobile to the portrait mode from the landscape mode if you are facing some issues in viewing. So the name of the chapter is beginning with C++. So the first thing is the structure of C++ program that we had discussed in our last class. Let us read with me. I'm reading that. You just run with me. A C++ program contains four sections as shown in figure 6.1. Okay. The sections are include files, class declarations, member function definitions, and the main functions. These sections may be placed in different source files and then compiled independently or jointly. So basically we had a good discussion over that. ठीक है, I had shown you that how are different files make, what are the class declarations, then member function declarations and the main function declarations. Okay, so everything about this concept we have already discussed in some details. Okay, now let us move to another point, which is a sample C++ program. Okay, someone has entered the room. Okay, Zoom. Okay, participant, admit that. Okay, yeah. So the another again, two people have entered the room. Yashashri has also entered the room. Mute all and then let's move back. So the second thing is that sample C++ program. So we have also made a C++ program. I have shown you that how you can make a simple C++ program and how you can run a C++ program. I have also shown you by running a C++ program on the CXX Droid app. So here you can see that this is your C++ program. So the following, so I start reading. The following C++ program prints the hello world on the output string. Output screen program 6.1 sample C++ program hash include IO stream. So the comment is include header file. So this thing we had discussed using namespace std. Okay, these things also we have discussed. Then integer main, then cout hello world, and then return zero. So basically, it is only showing that how you can print the hello world on the output screen. We have also taken an इनपुट फ्रॉम द कीबोर्ड बाय यूजिंग सी इन एक्स. ओके, हमने सी इन का भी यूज करा था, ये केवल सी आउट का ही यूज कर रहे हैं. ठीक है, हमने स्ट्रिंग लाइब्रेरी का भी यूज करा था, तो वो सब यहाँ पे नहीं दे रखा है. बट या वी हैड अ गुड डिस्कशन एंड वी बेसिकली मेड अ गुड प्रोग्राम विद बिगिनिंग विद सी प्लस प्लस. हमने स्टार्टिंग में बहुत अच्छे अच्छे प्रोग्राम बना लिए हैं. ठीक है, नाउ लेट अस मूव टू द अनदर फीचर, प्रोग्राम फीचर. सो लाइक सी, द सी प्लस प्लस प्रोग्राम इज अ कलेक्शन ऑफ फंक्शन. ठीक है, तो जस्ट लाइक सी, इन सी वी मेक फंक्शंस, इन सी प्लस प्लस ऑल्सो वी मेक फंक्शंस. ठीक है, एवरी सी प्लस प्लस प्रोग्राम मस्ट हैव अ मेन फंक्शन. ठीक है, दैट इज मैंडेटरी. लाइक इन सी फंक्शन वी हैव अ वॉइड मेन, सो इन द सी प्लस प्लस ऑल्सो वी हैव अ मेन फंक्शन. डजेंट मैटर वेदर इट इज अ वॉइड मेन और इंटीजर मेन, द मेन फंक्शन शुड बी देयर. सो एवरी सी प्लस प्लस प्रोग्राम मस्ट हैव अ मेन फंक्शन. लाइक सी, द सी प्लस प्लस स्टेटमेंट टर्मिनेट्स विद द सेमी कॉलन. ओके, सो दैट्स यू नो ऑलरेडी. Comments again. So basically, these double slashes is used to comment a single line, like for this example is given, and then we use the multi-line comments. ठीक है? So basically, slash star
starts with slash star and end with star slash. Okay, so you can see an example that, for example, star slash, this is my first C++ program, and then star hash, star slash or slash star. Okay, and then we have a IO stream file. So something written about IO stream file. The statements proceed with hash symbol are called the preprocessor directive. Okay, we have already discussed about the preprocessor directives already. Okay, so basically the hash include is also a preprocessor directive. What it does, we have already discussed in our last class. They are placed at the beginning of the C++ program. Basically, preprocessor directive we usually use at the beginning of a program. The preprocessor processes these type of statement before the program is handed to the compiler. So this thing we had discussed already in our last class, ki kaise compiling phase se pehle jo hai aapka preprocessing phase hota hai, theek hai? The hash include IO stream. Okay, Rajat Yadav has also entered the room. Let me take him. Okay, Rajat Yadav has also entered the room. Yeah. So the hash include IO stream statement adds the content of the IO stream file to the program. This thing we have discussed in our last class. It contains the declaration of the identifier, cout, and the insertion operator. So this thing we have discussed. Okay. Yeah, let's move to the namespace. So it defines a scope for the identifiers used in the program. Okay. And to use namespace space, we write using namespace std. Std is the namespace where C++ standard class libraries are defined. So we had a very good discussion about the namespace in our last class. So basically everything would be clear to you. Okay, we discussed about the namespace, how to make a namespace and what are the things in a namespace. Basically we have a categorization. Okay, everyone who missed the last lecture, you should go to the last lecture, then all these things will be very much clear to you. Now basically the compiling and linking phase. So these things we had discussed, but here something else is written about how you can run a program in Linux operating system and how you can run a program in Windows operating system. Okay, so this thing we will discuss. Let's just read that. The process of compiling and linking depends on the operating system. Okay, so basically jabhi bhi, whenever you compile a program or you run a program, basically it depends कि आप विंडोज 10 में यूज करवा रहे हो उसको या फिर विंडोज 7 में. विंडोज 7 और 10 में तो सिमिलर होता है ना. अगर डिपेंड करता है कि आप यू आर यूजिंग इन द एंड्रॉइड, अगर आप उसको एंड्रॉइड में रन करवा रहे हो या फिर कोई लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है या यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है ना, बहुत ऑपरेटिंग सिस्टम्स होते हैं. तो किस ऑपरेटिंग सिस्टम में आप उस प्रोग्राम को रन करवा रहे हो हमारे, तो उस पर डिपेंड करता है कि व्हाट कमांड्स यू विल यूज एक्चुअली, है ना, कि क्या कमांड्स हम यूज करेंगे वो डिपेंड करता है ऑपरेटिंग सिस्टम पर. ठीक है, तो द कमांड G++ इज यूज्ड टू कंपाइलिंग एंड लिंकिंग ए C++ प्रोग्राम इन लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम. ठीक है, लिनक्स में हम क्या करते हैं, बेसिकली दिस कमांड इज अ पॉपुलर कमांड एंड इट इज ऑल्सो यूज्ड इन द विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम ऑल्सो. ठीक है, ये जो कमांड है G++ एंड द फाइल नेम C++ फाइल नेम, बेसिकली दिस कमांड जो है हम विंडोज में भी यूज में लेते हैं और बेसिकली इट इज पॉपुलरली यूज. ठीक है, लेकिन अभी जो है हमारे क्या है, टर्बो सी पर ही जो बुक में लिखा हुआ है, बहुत पुरानी टर्बो सी C++ है, वो बहुत पहले के यूज में जो अभी तक आ रहे हैं. Otherwise, we use G++. Basically, इसे कहते हैं GNU compiler, है ना? इसे हम कहते हैं G++ को GNU compiler, ठीक है? Let's move G++ command compile the program written in ABC file. The compiler produce an object file. ये मैंने आपको बताया था कि how we can produce an object file, है ना? कि कैसे object file जो है produce होती है, और object file का जो generally extension होता है वो abc.o होता है ना? एंड देन ऑटोमेटिकली लिंक विद द लाइब्रेरी, और फिर जो लिंकिंग होती है, लिंकिंग होकर जो हमारे पास एक एग्जीक्यूटिबल फाइल बनती है. द डिफॉल्ट एग्जीक्यूटिबल फाइल नेम इज, जो यहाँ पर जो एग्जीक्यूटिबल, ठीक है, सो यहाँ पर आपका क्या आ गया, द डिफॉल्ट एग्जीक्यूटिबल फाइल नेम इज ए डॉट आउट. ठीक है, यहाँ पर क्या होता है, ए डॉट आउट नाम से बनती है. आपने सोचा होगा सर ए डॉट ई एक्स ही बनती होगी ना, नहीं, बेसिकली यहाँ पर ए डॉट आउट नाम से बनती है, ए डॉट ई एक्स ही नाम से नहीं बनती. ठीक है, अब विंडोज में बेसिकली विंडोज में हम क्या यूज करते हैं, टर्बो C++ यूज करते हैं, और बोरलैंड C++ भी सॉफ्टवेयर आता है, ऐसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर आते हैं, तो केवल दो ही नाम दे रखे ना. आप कोई सा भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करो हमारे अपने सिस्टम पे, जैसे आपको टर्बो C++ में मीनूज वगैरह देते हो ना, फाइल मीनू, एडिट मीनू, कंपाइल मीनू, रन मीनू, ऐसे आप कोई सा भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लो, उसमें कोई ना कोई मीनू दे रखे होते हैं, एंड जिसके थ्रू जो है आप प्रोग्राम जो है हमारा रन करा सकते हो. ठीक है, तो ये अलग अलग मेथड्स है रन कराने के. अब देखो टोकन्स का, देखो टोकन्स क्या होता है ना, वी वर डिस्कसिंग बेसिकली द टोकन्स, कि टोकन्स क्या होते हैं आपके,
The tokens are basically the smallest individual unit in a program is called token in C++, has the following types of, ठीक है, तो ये मैंने आपको बताया था कि टोकन्स क्या होते हैं. टोकन्स वो है जो इंडिविजुअल यूनिट है जिसको आप और ज्यादा ब्रेक नहीं कर सकते, है ना. जैसे INT है, तो INT क्या है, एक टोकन है. इसको और ज्यादा ब्रेक करोगे तो INT अलग अलग हो जाएंगे ना, तो उनका कोई मतलब निकल के नहीं आता है. तो टोकन वो है जो इंडिविजुअल यूनिट है जिसको आप और ज्यादा ब्रेक नहीं कर सकते, मतलब और ज्यादा ब्रेक करोगे तो फिर उसका जो मीनिंग है वो खत्म हो जाएगा, ठीक है. तो टोकन्स का बेसिकली कोई ना कोई मीनिंग होता है. ए स्मॉलेस्ट इंडिविजुअल यूनिट विच हैज सम स्पेसिफिक मीनिंग, एंड इफ यू ब्रेक दैट तो मीनिंग जो है वो लॉस हो जाता है, ठीक है. सो व्हाट आर द डिफरेंट टाइप ऑफ टोकन्स, वी हैड डिस्कस दैट कीवर्ड इज देयर एंड आइडेंटिफायर इज आर देयर एंड कॉन्स्टेंट एंड ऑपरेटर सेट्स, ठीक है. कीवर्ड्स मैंने आपको एक्सप्लेन करे थे, कीवर्ड्स क्या होते हैं. यहाँ पे देखो लिस्ट दे रखी है कीवर्ड्स की, अभी उसके थ्रू चलते हैं. आइडेंटिफायर्स ऑल्सो आई हैड एक्सप्लेन यू दैट नेम ऑफ ए वेरिएबल है ना, नेम ऑफ ए वेरिएबल और नेम ऑफ ए फंक्शन आर कॉल्ड बेसिकली आइडेंटिफायर्स. कॉन्स्टेंट्स यू नो दैट इंटीजर कॉन्स्टेंट आई हैड शोन यू, कैरेक्टर कॉन्स्टेंट एंड स्ट्रिंग कॉन्स्टेंट्स आई हैड शोन यू. एंड द ऑपरेटर्स वी हैव लाइक प्लस ऑपरेटर, माइनस ऑपरेटर, मल्टीप्लीकेशन ऑपरेटर, डिविजन ऑपरेटर, और लाइक द सी इन एंड सी, इन द केस ऑफ सी इन एंड सी आउट वी हैव इंसर्शन ऑपरेटर एंड द एक्सट्रैक्शन ऑपरेटर्स ऑल्सो. सो बेसिकली दीज ऑल आर कॉल्ड आर ऑपरेटर्स. एंड वी हैव स्ट्रिंग, सो बेसिकली स्ट्रिंग कॉन्स्टेंट्स वी हैव, ठीक है. नाउ लेट अस सी व्हाट आर द कीवर्ड्स. सो कीवर्ड्स आर द रिजर्व वर्ड्स हुज मीनिंग कैन नॉट बी चेंज्ड बाय द प्रोग्रामर, है ना. कीवर्ड्स वो वर्ड्स होते हैं. अब देखो टोकन्स भी अलग अलग तरह के है ना, एक तो कीवर्ड्स हैं, एक आपके आइडेंटिफायर्स हैं ना, और आपके क्या है कॉन्स्टेंट्स हैं, फिर ऑपरेटर्स हैं. तो जो कीवर्ड्स होते हैं ना आप उसका मतलब चेंज नहीं कर सकते, है ना, प्रोग्राम में. जैसे कि अगर इंटीजर है INT अगर कोई कीवर्ड है तो उसका मतलब आप चेंज नहीं कर सकते. इसका मतलब अगर आपने कोई वेरिएबल INT के नाम से लिया तो वो गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है. अगर जैसे INT एक कीवर्ड है ना, जैसे कि देखो कीवर्ड्स की कौन कौन सी लिस्ट है. यहाँ पर देखो लिस्ट देखो, मैं थोड़ा सा जूम कर रहा हूँ. यहाँ पर देखो ये सारे कीवर्ड्स है ना, आपको क्या करना है कि आपको बार बार लिस्ट के थ्रू जाना है, लिस्ट को जो है बार बार देखना है, और ये थोड़े टाइम बाद जब आप ऐसा करोगे तो आपको लर्न हो जाएगी लिस्ट, ठीक है. तो जैसे ASM, ऑटो, ब्रेक, केस, कैच, CHAR, क्लास, UNST, कंटिन्यू, डिफॉल्ट, डिलीट, डू, डबल एस, इनम, एक्सटर्न, फ्लॉट, फोर फ्रेंड, गो टू, इफ, इन लाइन, INT, लॉन्ग. सो बेसिकली दीज ऑल आर कीवर्ड्स, ठीक है. आप ये जो पूरी लिस्ट दे रखी है इस लिस्ट को बार बार जो है रीड करते रहो ना, डेली जो है इसको रीड करो, कुछ दिनों के अंदर आपको पूरी जो लिस्ट है वो याद हो जाएगी, ठीक है. अब देखो नाउ मूव टू द आइडेंटिफायर्स. ये जो आइडेंटिफायर्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, ठीक है. आइडेंटिफायर्स मैंने बताया था कि किसी भी जो वेरिएबल का जो नेम होता है या फंक्शन का जो नेम होता है वो आइडेंटिफायर्स होते हैं ना. अब आइडेंटिफायर्स के कुछ रूल्स भी होते हैं, ठीक है, विच आई हैड टेल यू अर्लियर कि देर आर रूल्स फॉर आइडेंटिफायर्स, ठीक है. ये ऐसे ही नहीं है कि आपका जो मन करा. मैंने आपको एग्जाम्पल भी बताया था कि जैसे 1 2 अगर आपने कुछ ले लिया तो ये कोई आइडेंटिफायर नहीं हो जाता ना. तो आपको आइडेंटिफायर्स के कुछ रूल्स होते हैं ना. अब देखो ये जो रूल्स है जो पॉइंट्स में दे रखे हैं, इन पॉइंट्स को देखो. ओनली अल्फाबेटिक कैरेक्टर, डिजिट्स एंड अंडर स्कोर्स आर अलाउड. मतलब जो भी आप आइडेंटिफायर यूज में लोगे उसमें केवल अल्फाबेटिक कैरेक्टर्स हो सकता है, जैसे ABCD वगैरह ये सब, है ना. एक डिजिट हो सकती है 0 1 2 3 4 9 तक, है ना. एक अंडर स्कोर हो सकता है केवल, है ना, बाकी कोई और सिंबल यहाँ पर नहीं आएगा. अगर आप सोचो कोई और सिंबल यूज में ले लूँ तो नहीं होगा ना. क्या है, आपके अल्फाबेट्स है, आपके डिजिट्स है, और आपका जो है अंडर स्कोर है, केवल ये हो सकता है ना. अब देखो सेकेंड रूल क्या है, द नेम कैन नॉट बिगिन विद अ डिजिट. ये तो हो सकते हैं लेकिन ऐसा नहीं है कि आप डिजिट से स्टार्ट कर दो, ठीक है. और देखो सेकंड केस क्या है, आपका अपर एंड लोअर केस लेटर्स आर डिस्टिंक्ट, है ना. ऐसा नहीं है कि अपर केस और लोअर केस सेम ही है ना, अलग अलग होता है. और कीवर्ड्स कैन नॉट बी यूज्ड एज ए वेरिएबल नेम, ठीक है. तो ये है. चलो मैं वापस जो है थोड़ा शेयर स्क्रीन को स्टॉप करता हूँ, यहाँ पर थोड़ा एक्सप्लेन करता हूँ कि हमने थोड़ा सा क्या क्या देखा आइडेंटिफायर्स के बारे में, है ना. देखो सो स्टॉप शेयरिंग या कम बैक. देखो अब अभी करते हैं ना, क्लास चल रही है, ठीक है. ठीक है. तो देखो अभी हमने क्या देखा कि पहली तो चीज देखो रन कैसे करवाते हैं ना प्रोग्राम को. तो हमने देखा था कि देखो एक तो आपके सॉफ्टवेयर वही टर्बो C++ वाला आ जाए ना, उसमें फाइल मेनू है, एडिट मेनू है, रन वगैरह ये सब कमांड्स होती है आपकी,
ठीक है, तो वही ऐसे, एक तो आप कोई सा भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लो, उसमें सारे ऑप्शंस होते हैं ना। दूसरा क्या है कि कमांड लाइन के थ्रू रन करवाते हैं ना, कमांड लाइन। लिनक्स में बेसिकली हम कमांड्स के थ्रू ज्यादा चीजें करते हैं, जो लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसमें कमांड्स के थ्रू ज्यादा चीजें करते हैं ना, विंडोज में भी कर सकते हैं ना ऐसा। तो बेसिकली क्या करते हैं, देखो एक कमांड होता है जिसको बोलते हैं GNU करके होता है ना, इसके फुल फॉर्म G++। आप कोई भी फाइल बनाते हो, तो जैसे मैंने कोई फाइल बनाई ए नाम से, तो ये फाइल का नाम दे दिया सीपीपी ना, सीपीपी एक्सटेंशन होगा आपका। अगर आप जैसे C++ की फाइल बना रहे हो तो सीपीपी एक्सटेंशन होता है। सी फाइल क्या होती है, ए डॉट सी आपकी सी फाइल होती है। ए जो फाइल का नाम है, आप कुछ भी रख लो, एक की जगह बी रख लो, सी रख लो, कुछ भी रख लो ना, ये आपका होता है। तो अगर ऐसा आप करवाते हो तो क्या होता है कि देखो पहले आपकी एक ऑब्जेक्ट फाइल बनती है ए डॉट ओ, फिर लिंकिंग वगैरह होती है, फिर फाइनली जो आपकी एक एग्जीक्यूटेबल फाइल बनती है ए डॉट आउट। ठीक है, बस आप सोचते हो कि भाई एग्जीक्यूटिव फाइल ए डॉट exe ही होती है, नहीं exe जरूरी नहीं है कि exe हो, ए डॉट आउट भी हो सकती है ना, और इस केस में ए डॉट आउट ही आती है। और जब इसको रन कराते हैं तो बेसिकली आपका प्रोग्राम रन होता है। तो जो आपका सॉफ्टवेयर है ना, जो टर्बो सी प्लस प्लस, वो भी यही सब काम करता है। कमांड्स हो सकता है दूसरे यूज में ले रहा हो, काम यही होता है। जो हमने पूरा प्रोसेस देखा था ना लास्ट क्लास के अंदर, प्री प्रोसेसिंग होती है, कंपाइलिंग होती है, फिर कंपाइलिंग के बाद लिंकिंग होती है, ऑब्जेक्ट फाइल बनती है, फिर लिंकिंग होती है, और फिर लिंकिंग के बाद एक एग्जीक्यूटेबल फाइल बनती है। तो काम सारा यही होता है, चाहे आप सॉफ्टवेयर के थ्रू कर लो, तो सॉफ्टवेयर के थ्रू आपको पता नहीं चलता, बस आप तो केवल बटन पे क्लिक करते हो, सारा काम हो जाता है। कमांड्स के थ्रू आप एक एक कमांड रन कराते हो तो आपको प्रोसेस क्लियर होता है ना, कि जैसे यहाँ आपने रन कराया तो बेसिकली कंपाइल होकर आपकी ऑब्जेक्ट फाइल बनी, फिर ऑब्जेक्ट फाइल लिंक होकर आपकी जो है वो एग्जीक्यूटेबल फाइल बनी। ठीक है, तो ये बेसिकली यही चीज जो जनरली अगर आप प्रोग्रामिंग करते हो ना, आजकल जितने भी करते हैं वो ऐसे ही करवाते हैं। ठीक है, सॉफ्टवेयर वगैरह का यूज जनरली नहीं करते हैं, इसी का यूज करते हैं, G++ का। ठीक है, लिनक्स में तो इसी का ही करते हैं, विंडोज में भी आजकल इसी का यूज करते हैं। ठीक है, ये सारी चीजें हम डिस्कस कर ही चुके हैं लास्ट क्लास के अंदर, बस ये G++ वाला देखना था। ठीक है, टोकन्स में देखो, टोकन्स में हमने क्या क्या देखा है, टोकन्स हमारे क्या है। अब देखो बेसिक इंडिविजुअल यूनिट आपकी टोकन होती है, ये हम देख ही चुके हैं। टोकन में आपका एक तो होता है कीवर्ड्स, है ना, लिस्ट ऑफ कीवर्ड्स आप देख ही चुके हैं ना। कीवर्ड्स ऐसे होते हैं जिसका कोई मतलब होता है पहले से, जैसे कि सपोज हमारे कीवर्ड क्या है, INT एक कीवर्ड है ना, CHAR एक कीवर्ड है, एक आपका else एक कीवर्ड है, ऐसे बहुत सारे कीवर्ड्स है ना, ये सारे कीवर्ड्स हैं। अब देखो दूसरे क्या होते हैं हमारे पास, आइडेंटिफायर्स, द सेकंड वी हैव आइडेंटिफायर्स। आइडेंटिफायर्स क्या होते हैं, आपके वेरिएबल्स के और फंक्शंस के जो नेम होते हैं वो आइडेंटिफायर्स होते हैं। सो सपोज आई हैव क्रिएटेड अ वेरिएबल लाइक ABC, आई हैव क्रिएटेड अ वेरिएबल ABC इज इक्वल टू 5, और आई हैव क्रिएटेड अ वेरिएबल अनदर वेरिएबल नेम इज इक्वल टू, और ABC नेम इज इक्वल टू लाइक यू कैन से अमन। ठीक है, सो बेसिकली ABC एंड नेम बोथ आर कॉल्ड आइडेंटिफायर्स, ये जो है हमारे आइडेंटिफायर्स है ना, दीज आर कॉल्ड आइडेंटिफायर्स। अब आप जो है कीवर्ड्स को आइडेंटिफायर्स की जैसे यूज में नहीं ले सकते। इसका मतलब क्या है कि आप INT इज इक्वल टू 5 करोगे तो आपका प्रोग्राम गलत हो जाएगा, आपको कंपाइलर जो है इरर शो करेगा ना, ये गलत है। बिकॉज INT इज अ रिजर्व वर्ड, ये कीवर्ड है, ये रिजर्व है, आप इसको यूज नहीं ले सकते। ठीक है, इसी तरह से अब देखो आइडेंटिफायर जो आपका मेन फंक्शन होता है ना, मेन, ये भी एक आइडेंटिफायर ही है, ये कीवर्ड नहीं है। ठीक है, क्योंकि एक फंक्शन का नेम है, और जो भी फंक्शन का नेम होता है वो एक आइडेंटिफायर ही होता है। आइडेंटिफायर्स आप यूज में ले सकते हो ना, कीवर्ड्स को आप दोबारा से यूज में नहीं ले सकते, जबकि आइडेंटिफायर्स को आप दोबारा से दूसरे नाम से यूज में ले सकते हो। ठीक है, ज्यादा इसके बारे में मत सोचो, बस ये देखो कि वेरिएबल्स के जो नेम होते हैं, क्योंकि बहुत ज्यादा हमारी बुक में भी नहीं दे रखा है ना, तो हम भी बहुत ज्यादा सोचेंगे तो कंफ्यूज हो जाएंगे, वो नहीं करेंगे। बस आप ये देखो कि कीवर्ड्स जो है मैं उसको वेरिएबल नेम की जैसे यूज में नहीं ले सकता ना, मैं ऐसे नहीं लिख सकता कि अगर कीवर्ड मेरा else है, अगर मैं ऐसे लिखूंगा else इज इक्वल टू दिस, तो ये मेरा गलत हो जाएगा। ठीक है, तो ये वेरिएबल्स की जैसे यूज में नहीं आया। अब इसके देखो रूल्स क्या क्या है ना, रूल्स हमने क्या क्या देखे कि इसमें क्या क्या कैरेक्टर्स के, ये किस कैरेक्टर से बनता है, या तो आपकी ABCD हो ना, या फिर आपकी कैपिटल ABCD हो, स्मॉल ABCD भी हो सकती है, कैपिटल भी हो सकती है, आपके नंबर्स हो सकते हैं 0, 1, 2 अप टू 9 तक। ठीक है, ये आपका जेड तक हो जाएगा, ये आपका जेड तक हो जाएगा, और एक आपका इसके साथ एक जो होता है आपका अंडर स्कोर और होता है ना। देखो एक होता है आपका स्लैश और एक होता है आपका अंडर स्कोर, दोनों में अंतर होता है ना, कंफ्यूज मत होना। जैसे अगर ये मेरी लाइन है, ये मेरा 1 है, ये मैंने 2 लिखा है, तो अगर ये जो होता है ये होता है आपका हाइफन, बेसिकली इसको बोलते हैं डैश, है ना। एक तो होता है ये हाइफन, एक डैश होता है, एक अंडर स्कोर होता है जो नीचे की तरफ आता है ना, वो वाला, जैसे 2_3, तो ये तो अंडर स्कोर हो गया, और ये हो गया आपका 2-3, है ना, हाइफन बोल दो या डैश बोल दो, ये वाला नहीं है ना, हम ये अंडर स्कोर जो है यहाँ पर यूज कर सकते हैं। इन सबके कॉम्बिनेशन से अगर आप कोई आइडेंटिफायर बनाओगे तो ठीक है,
बाकी और कुछ भी आप यूज नहीं कर सकते। अब देखो इसके एग्जाम्पल्स, देखो एग्जाम्पल्स क्या होंगे। देखो इसको, अगर मैंने कहा कि मैंने ए यूज ले लिया यहां से, ए यूज ले लिया यहां से, और एक जीरो यहां से ले लिया और अंडर स्कोर लगा दिया, तो ये करेक्ट है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये आप एज अ वेरिएबल नेम यूज कर सकते हो, मतलब आप एक वेरिएबल ऐसा क्रिएट कर सकते हो कि ए ए और जीरो और अंडर स्कोर इज इक्वल टू फाइव, तो ये जो है आपका करेक्ट है। ठीक है, तो अगर मैं यहां करूं कि इज इक्वल टू फाइव, तो ये करेक्ट है। ठीक है, दूसरी चीज देखो कि अगर मैं ऐसा कर दूं कि जीरो से स्टार्ट करूं, कि जीरो लिख दूं और फिर ए लिख दूं, फिर ए लिख दूं और फिर कुछ अंडर स्कोर लगा दिया, तो ये गलत हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि जो है आप डिजिट से स्टार्ट नहीं कर सकते, ये आपका रूल था, है ना। आइडेंटिफायर का एक रूल है कि कोई भी जो आप आइडेंटिफायर क्रिएट करोगे वो डिजिट से स्टार्ट नहीं हो सकता। तो अगर ये जीरो है तो यहां से ये स्टार्ट नहीं हो सकता ना, किसी भी डिजिट से स्टार्ट नहीं हो सकता। अगर मैं करूंगा वन ए, तो वन ए इज इक्वल टू फाइव, तो ये भी गलत है। ए वन मैं कर सकता हूँ, ए वन इज इक्वल टू फाइव, वो गलत है, वो सही है। ए वन इज इक्वल टू फाइव सही है, लेकिन वन ए इज इक्वल टू फाइव वो गलत है, क्योंकि वो डिजिट से स्टार्ट हो रहा है। सिमिलरली क्या है, बस आपका डिजिट से स्टार्ट नहीं होना चाहिए, अंडर स्कोर से स्टार्ट हो सकता है। अगर आप ऐसे करोगे ना, अंडर स्कोर ए इज इक्वल टू फाइव, तो वो सही है। अंडर स्कोर से स्टार्ट हो सकता है, किसी भी लेटर से स्टार्ट हो सकता है, ए से स्टार्ट हो सकता है, स्मॉल ए से हो सकता है, किसी भी लेटर से हो सकता है, अंडर स्कोर से हो सकता है, लेकिन जीरो वन से स्टार्ट नहीं हो सकता। ठीक है, जीरो वन से स्टार्ट करोगे तो वो गलत हो जाएगा, अंडर स्कोर ए करोगे तो वो भी सही है ना। तो ये सारे आपके नियम्स हैं, सारे नियम्स मैंने आपको दिखा दिए, वो सारे अच्छे से कर लो, रट लो। अगर पूछे कि रूल्स क्या होते हैं आपके आइडेंटिफायर के, तो तीनों चारों रूल्स दे रखे हैं, सब लिख कर आ जाना। ठीक है, और देखो इसमें क्या है। हाँ देखो, अब इसमें हम बात कर रहे थे कॉन्स्टेंट की। ठीक है, तो कॉन्स्टेंट मैं बता देता हूँ। देखो कॉन्स्टेंट हमने पहले तो बता ही दिया था आपको कि कॉन्स्टेंट क्या होते हैं, यहाँ पर इसमें थोड़ा सा एक और बात करी हुई है, तो वो भी देख लेते हैं कि क्या होता है। देखो कॉन्स्टेंट ये क्या होता है, देखो ये आपके इंटीजर कॉन्स्टेंट है ना, ये हम देख ही चुके हैं। ये आपके फ्लोटिंग पॉइंट कॉन्स्टेंट होते हैं, 2.5, 3.5 है ना, ये आपके फ्लोटिंग पॉइंट कॉन्स्टेंट है। ये आपके जो होते हैं, दीज आर कॉल्ड कैरेक्टर कॉन्स्टेंट है ना, ये आपके कैरेक्टर कॉन्स्टेंट है। एंड सिमिलरली वी हैव डबल कोट्स, जब डबल कोट्स का ऐसे यूज कर लेते हैं, अगर सिंगल कैरेक्टर के अराउंड भी डबल कोट्स यूज करूंगा ना, तो वो भी एक स्ट्रिंग होती है। ठीक है, देखो ए इज अ कैरेक्टर ना, ये जो है आपका एक कैरेक्टर है, लेकिन ये जो है आपका एक स्ट्रिंग है ना, ये एक कैरेक्टर है, बट ये जो है आपका एक स्ट्रिंग है। ठीक है, वॉट एवर इज सराउंडेड यूजिंग डबल कोट्स इज अ स्ट्रिंग, एंड वॉट एवर इज सराउंडेड, सिंगल कैरेक्टर इज सराउंडेड बेसिकली ना, सिंगल कैरेक्टर के अराउंड ही आप सिंगल कोट यूज करते हो। अगर आप दो से एक से ज्यादा कैरेक्टर यूज करोगे तो आपको डबल कोट्स यूज करना पड़ेगा, लेकिन अगर सिंगल कैरेक्टर में भी अगर आप डबल कोट्स यूज कर लेते हो तो वो भी आपका एज ए स्ट्रिंग ही वर्क करता है। ठीक है, तो देखो तो ये सारे तो हमने देख लिए थे। अब इसमें क्या है, देखो कुछ एक और चीज इसमें दे रखी है, वो क्या दे रखा है कि देखो कि सपोज मैंने लिया इंटीजर एक्स इज इक्वल टू फाइव है ना। अब देखो प्रिंट कैसे करवाते हैं इसको, देखो अब इसको देखो। तो मैंने लिया, सपोज आई हैव टेकन इंटीजर एक्स इज इक्वल टू फाइव, जो देखो इसको प्रिंट कैसे करवाते हैं ना, प्रिंट ऐसे करवाते हैं सी आउट एक्स है ना। ये हमने देखा था कि ये जो आपका आउटपुट विंडो है वहां पर क्या करेगा, फाइव प्रिंट कर देगा ना। यस, अगर आपको फाइव के बाद एंटर प्रिंट करवाना है तो आप कैसे यूज में लेते हो, बैक स्लैश एन का यूज करते हो ना। अगर फाइव के बाद में, अगर एक्स के बाद में आपको एंटर करवाना है तो आप क्या करोगे, ये वाला बैक स्लैश एन है ना, और ये सिंगल कोट आप ऐसे यूज कर लो, तो ये तो फाइव के बाद आपका एंटर भी प्रिंट हो जाएगा। ठीक है, तो एक तो तरीका ये है, एक पॉपुलर तरीका और है यहाँ पर कि आप बैक स्लैश एन की जगह है ना एक चीज यूज कर लेते हो, एंड एल। ठीक है, ई एन डी एल, एंड एल यूज कर लो ना, एंड लाइन। ई एन डी एल का मतलब क्या हो गया, एंड लाइन। तो बैक स्लैश एन की जगह अगर आप ई एन डी एल यूज करोगे तो भी वो है आपका बैक स्लैश एन की तरह ही काम करता है, दोनों सेम चीज है। ठीक है, तो देखो अब तो अगर मैंने एक्स इक्वल टू फाइव लिखा तो इसने फाइव प्रिंट कर दिया। ठीक है, अब होता क्या, ये जो है हमारा डेसिमल नंबर होता है ना, तो फाइव जो है बेसिकली आपका क्या है, एक डेसिमल नंबर है। तो इसमें क्या होता है कि आपको अगर ऑक्टल नंबर भी आपको लगाना है ना, तो आप ऑक्टल नंबर भी यूज कर सकते हो। देखो कैसे, अगर मैंने कहा कि कोई ऑक्टल नंबर है मेरा आठ है ना, नहीं ऑक्टल नंबर तो आपका कोई वन जीरो है ना, जैसे वन जीरो है। अब देखो वन जीरो अगर एक ऑक्टल नंबर है तो इसकी डेसिमल वैल्यू क्या होगी, चलो बताओ फटाफट, किसी को अगर ये पता है तो। 10 अगर एक ऑक्टल नंबर है तो इसकी डेसिमल वैल्यू क्या होती है, बताओ किसी को कोई आंसर, किसी का
कोई आंसर नहीं आ रहा। देखो अगर 1 0 आपका एक ऑक्टल नंबर है, तो देखो ऑक्टल नंबर कैसे होते हैं ना, 1 होता है, फिर 2 होता है, फिर 3 होता है, 4 होता है, 0 से स्टार्ट होता है ना, और 5 6 और 7 ये आपके ऑक्टल नंबर होते हैं, क्योंकि आपकी 8 डिजिट होगी ना, 0 1 2 3 4 5 6 7 ऑक्टल नंबर में आपकी 8 डिजिट होती है 0 से 7 तक। उसके बाद जो नेक्स्ट नंबर आता है वो बनता है आपका 10। तो जो आपका ऑक्टल नंबर में जो 10 होता है वो बेसिकली जो होता है वो 8 के बराबर होता है ना। नेक्स्ट जो नंबर आता है 7 के बाद यहां पर आ जाता है 10। तो डेसिमल में अगर देखें तो डेसिमल में इसकी वैल्यू होती है 8, ठीक है। तो अगर मैं यहां पर 010 लगाऊंगा ना, तो यहाँ 5 की जगह अगर मैं 10 लिखूं और उसके पहले एक 0 लगा दूं, तो ऑक्टल नंबर्स वो होते हैं जिनके पहले अगर मैं 0 लगा देता हूं ना, तो वो एक ऑक्टल नंबर बन जाता है। तो बेसिकली यहाँ 10 एक ऑक्टल नंबर हो गया, क्योंकि मैंने इसके पहले 0 लिख दिया। तो इसका आउटपुट क्या आएगा, इसका आउटपुट आएगा 8। जब इसको प्रिंट करवाऊंगा तो आंसर आएगा आपका 8, ठीक है। ये चीज ध्यान में रख लेना, अगर 010 है तो ये एक ऑक्टल नंबर है, क्योंकि इसके पहले 0 लिख रखा है, तो 10 जो है वो आपका एक ऑक्टल नंबर है, और ऑक्टल जो 10 होता है उसकी डेसिमल वैल्यू होती है 8, तो आपका आंसर आएगा 8, ठीक है। अब देखो, अब हेक्साडेसिमल नंबर कैसे लिखते हैं, यहां पर हेक्साडेसिमल नंबर कैसे होते हैं आपके, इसी तरह से होते हैं ना, हेक्साडेसिमल नंबर आपके वहां तक चलते हैं, आपके 9 तक चलते हैं, फिर ए बी सी डी ई आ जाता है, 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9, और फिर ए बी सी डी ई ऐसा आ जाता है आपका, ठीक है। हेक्साडेसिमल नंबर कैसे लिखते हैं, आप 0 लिखते हो और फिर एक्स लिख देते हो ना, चाहे स्मॉल एक्स लिखो चाहे कैपिटल एक्स लिखो, एक ही बात है ना, 0 लिखोगे फिर एक्स लगा दोगे। और यहां जैसे अगर मैंने लिखा ए, तो ये आपका क्या है, एक हेक्साडेसिमल नंबर है। तो इसका आउटपुट क्या आएगा, ए जो होता है उसकी वैल्यू होती है 10 डेसिमल में, तो इसका आपका आंसर आ जाएगा 10, ठीक है, अगर इसको प्रिंट करोगे। तो ये दो कॉन्सेप्ट है ना, एक तो आपका ऑक्टल नंबर कैसे यूज करते हैं और एक आपका हेक्साडेसिमल नंबर कैसे यूज करते हैं, ठीक है। तो अगर आप 0x का यूज करोगे पहले किसी नंबर के, तो वो आपका हेक्साडेसिमल हो जाता है, और अगर केवल 0 का यूज करते हो तो आपका ऑक्टल नंबर हो जाता है, और आउटपुट में जो आपका आएगा वो डेसिमल कन्वर्ट होकर आता है, ठीक है। देखो अब चलो, ये तो सारे हो ही गए, ऑपरेटर्स के बारे में है ना, नेक्स्ट चैप्टर में डिटेल्स में दे रखा है, ठीक है। जो हमारा अगला जो आता है, हमने टोकन्स में क्या देखा, कीवर्ड्स देखे, आइडेंटिफायर्स देखे, है ना, फिर हमने क्या देखा, कीवर्ड्स आइडेंटिफायर कॉन्स्टेंट हमने देख लिया ना, कीवर्ड्स देख लिए, आइडेंटिफायर्स देख लिए, कॉन्स्टेंट देख लिए, ठीक है। उसके बाद आता है आपका ऑपरेटर्स, तो ऑपरेटर्स जो है आपका नेक्स्ट चैप्टर में आएगा ना, तो ऑपरेटर्स वहां देखेंगे। स्ट्रिंग, तो ये स्ट्रिंग कॉन्स्टेंट मैंने बता ही दिया था, डबल कोट्स के अंदर आता है, ठीक है। ये बेसिकली आपके इंटीजर्स वगैरह में ये दो तरह के और होते हैं, ऑक्टल हेक्साडेसिमल। जनरली अगर आप 0x नहीं यूज करोगे तो ये आपका डेसिमल ही हो जाएगा, लेकिन फिर ये गलत हो जाएगा, क्योंकि ये तो डेसिमल में कुछ होता ही नहीं है ना, तो वो चीजें आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। अब चलो मैं एक बार दोबारा से जो है बुक शेयर कर देता हूँ यहाँ पर, या थोड़ा सा एक बार बताता हूँ, फिर दोबारा से बुक शेयर करके आपको ले चलता हूँ वापस, ठीक है। फोटो खींचते चला करो, स्क्रीनशॉट लेते चला करो, ठीक है। बहुत आसान चीजें और छोटे छोटे से चैप्टर है ना, इनको मिस मत करना किसी भी कीमत पर। छोटे छोटे से चैप्टर है और बहुत आसान है, केवल थ्योरेटिकल चैप्टर से शुरू के 3 4 चैप्टर्स तो ऐसे ही चलेंगे, ठीक है। देखो अब देखो, डेटा टाइप्स होती है ना हमारे पास, डेटा टाइप्स होती है, देखो 3 तरह की डेटा टाइप्स इन्होंने डिफाइन करी हुई ना, जो आपकी जितनी भी डेटा टाइप्स है उनको 3 कैटेगरीज में डिवाइड करा हुआ है। सो व्हाट एवर द डेटा टाइप्स वी हैव आर बेसिकली कैटेगराइज इनटू 3 कैटेगरीज। सो फर्स्ट कैटेगरी इज बेसिक डेटा टाइप्स, ओके। सो फर्स्ट कैटेगरी इज बेसिक डेटा टाइप, सेकेंड कैटेगरी वी हैव डिराइव डेटा टाइप्स, एंड थर्ड कैटेगरी वी हैव यूजर डिफाइंड डेटा टाइप्स, ठीक है। इस तरह से चैप्टर 6 है ना, चैप्टर 6 है, बिगिनिंग विद C++, ठीक है। तो एक कैटेगरी है आपकी बेसिक डेटा टाइप, एक होती है आपकी डिराइव डेटा टाइप्स, और एक होती है आपकी यूजर डिफाइंड डेटा टाइप्स, ठीक है। तो वो सारा बुक में चार्ट दे रखा है, मैं आपको ले चलता हूँ, ठीक है, वहां शेयर करते हैं आपको, वहीं से सारा आपको एक्सप्लेन कर देते हैं क्या होता है। बुक नहीं है क्या आपके पास, बुक प्रैक्टिकल का होता है, कितने नंबर का होता है अभी प्रैक्टिकल, आपने अभी होती
देखो, अब देखो यहां तो सारा देखो हमने देख लिया ना। अब देखो कांस्टेंट के बारे में बता रखा है, आइडेंटिफायर्स के ये चार रूल्स है ना। ये जो शुरू शुरू में देखो आइडेंटिफायर्स है, और आइडेंटिफायर्स के ये चार रूल्स दे रखे हैं ना। तो चार रूल्स देख लेना अच्छे से, कि अगर कोई पूछे तो ये चार रूल्स जो है लिखवाया हूँ। अब देखो ये जो है आपका कॉन्स्टेंट है, कॉन्स्टेंट देखो मैंने बता ही दिया आपका ना, ये आपका डेसिमल इंटीजर हो गया। फिर आपका ये फ्लोटिंग पॉइंट होता है ना, 65 क्या आपका डेसिमल है, 34.4 आपका ये फ्लोटिंग पॉइंट हो गया, 0.25 क्या हो गया, ये आपका एक ऑक्टल इंटीजर हो गया ना, और 0x क्या हो गया आपका एक हेक्साडेसिमल हो गया, स्ट्रिंग कांस्टेंट आपका डबल कोट्स में आ गया, कैरेक्टर कांस्टेंट आपका सिंगल कोट्स में आ गया, ठीक है। अब देखो बेसिक डेटा टाइप्स है ना ये बता रखे। देखो जो डेटा टाइप्स है वो तीन तरह की बता रखी है ना, एक आपका बेसिक डेटा टाइप्स है, एक आपका यूजर डिफाइंड डेटा टाइप्स है, और एक आपका डिराइव डेटा टाइप्स है ना। तो अब देखो इसको ध्यान में रखो, बेसिक डेटा टाइप में जो क्या आता है वही आपका इंटीजर कैरेक्टर फ्लोट और डबल, ये जो है आपके बेसिक डेटा टाइप्स है ना, और इसके साथ में वॉइड और आता है, हम यूज में लेते हैं ना वॉइड मेन। तो वॉइड क्या है, वो भी बेसिकली क्या है, एक डेटा टाइप होता है ना। हम जैसे इंटीजर मेन भी हमने यूज करा है, और हमने वॉइड मेन भी यूज में करा है, तो वॉइड और इंटीजर क्या हो गए, बेसिकली डेटा टाइप्स है ना। तो इंटीजर कैरेक्टर फ्लोट डबल और वॉइड, ये जो पांच हैं आपके, दिस फाइव आर बेसिकली कॉल्ड बेसिक डेटा टाइप्स, ओके। एंड नाउ वी मूव ऑन टू द यूजर डिफाइंड डेटा टाइप। सो द स्ट्रक्चर यू हैव यूज ऑलरेडी है ना, स्ट्रक्चर आप पढ़ चुके हो, यूनियन ऑल्सो वी हैव यू हैव स्टडीड इन योर क्लास 11, क्लास वी विल स्टडी है ना। क्लास जो है हम नेक्स्ट चैप्टर में क्लास के बारे में ही पढ़ेंगे, और बहुत पढ़ेंगे क्लास के बारे में ना। और एन्यूमरेशन अगर आपने नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं, हम सारा जो है स्ट्रक्चर भी मैं बता दूंगा, यूनियन भी बता दूंगा, एन्यूमरेशन भी बता दूंगा, ठीक है। क्लास तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, तो अभी मैं सब बता दूंगा कि ये स्ट्रक्चर क्या होता है, यूनियन कैसा होता है, एन्यूमरेशन कैसा होता है, ठीक है। तो ये जो सारी होती है स्ट्रक्चर, यूनियन, क्लास एंड एन्यूमरेशन, दीज आर बेसिकली कॉल्ड यूजर डिफाइंड डेटा टाइप्स, ठीक है। एंड द थर्ड वी हैव डिराइव डेटा टाइप्स। तो डिराइव डेटा टाइप्स क्या होता है, आपका एरे होता है ना, एरे यू नो, पॉइंटर यू नो, फंक्शन यू नो, है ना। तीनों चीजों के बारे में आपको पता है कि एरे क्या होता है, फंक्शन क्या होते हैं, है ना, और आपके पॉइंटर्स क्या होते हैं। सो दीज आर बेसिकली डिराइव डेटा टाइप्स। एंड द लास्ट वी हैव रेफरेंस डेटा टाइप्स, है ना। रेफरेंस भी होती है एक, वो भी डिराइव डेटा टाइप होती है, ठीक है। वो भी अभी आ जाएगा, वो भी बता देते हैं कि रेफरेंस क्या होता है। एरे, पॉइंटर, फंक्शन तो आपको पता ही है, रेफरेंस भी अभी मैं बता देता हूँ क्या होता है। अब देखो, अब ये तो देखो कुछ बेसिक डेटा जो टाइप्स होती है ना आपके, इंटीजर कैरेक्टर, बेसिक की बात करते हैं ना, जैसे इंटीजर कैरेक्टर, इसमें क्या है कुछ मॉडिफायर्स भी यूज में लेते हैं ना। अब इनके भी अलग अलग कैटेगरीज बना देते हैं, मतलब इंटीजर को भी अलग अलग डिवाइड कर देते हैं। जैसे कि देखो आपके जो डॉट्स में देखो, है ना, जो ब्लैक डॉट्स ले रखे हैं उसमें देखो क्या ले रखा है, साइंड है, अनसाइंड है, और आपका इंटी शॉर्ट है, और आपका लॉन्ग है ना। तो इस तरह से, अब देखो मैं थोड़ा सा आपको दोबारा से स्क्रीन शेयर स्टॉप करके वापस वहां ले चलता हूँ, थोड़ा सा इसके बारे में बता देता हूँ एक बार क्या होता है ये। देखो तो जो हमारे जो बेसिक डेटा टाइप्स होती है ना, इंटीजर, इंटीजर होता है आपका कैरेक्टर होता है, और आपका क्या होता है, फ्लोट होता है, एंड वी हैव डबल ऑल्सो, ठीक है, एंड वी हैव वॉइड। सो बेसिकली दीज आर आवर बेसिक डेटा टाइप्स। अब बेसिक डेटा टाइप्स में आप क्या करते हो, कुछ मॉडिफायर्स लगा देते हो। मॉडिफायर्स क्या, कुछ वर्ड्स होते हैं ना बेसिकली, अगर उन वर्ड्स का इसके साथ में यूज कर लेते हैं तो बेसिकली डेटा टाइप्स और चेंज हो जाती है ना, अलग अलग डेटा टाइप्स बन जाती है इसी से। आप ऐसे समझ सकते हो कि अलग अलग डेटा टाइप बन जाती है इसी से। जैसे कि देखो मॉडिफायर्स क्या क्या है, पहले ये नोट करो। देखो मॉडिफायर्स होता है आपका एक तो साइंड, है ना, एक साइंड मॉडिफाइड होता है, एक आपका होता है अनसाइंड होता है ना, एक शॉर्ट होता है आपका, एक आपका होता है लॉन्ग होता है ना, ऐसे होता है, ठीक है। साइंड हो गया, अनसाइंड हो गया, शॉर्ट हो गया, लॉन्ग हो गया ना। और कुछ है इसमें नहीं, और कुछ भी नहीं है ना इसमें। अब इन्हीं मॉडिफायर को इनके साथ यूज में लेंगे और अलग अलग डेटा टाइप्स बना लेंगे एक तरह से ना। आप ये समझो कि ये मॉडिफायर अगर मैं इसके साथ में यूज करूंगा तो मैं अलग अलग डेटा टाइप्स बना लेता हूँ, ठीक है। अब देखो वो क्यों बनाते हैं, क्या मतलब है वो सब बनाने का, तो वो सारा देखते हैं कि क्या क्या है इसके अंदर, ठीक है। टाइम कितना बचा है हमारे पास, है अभी 2-4 मिनट। देखो सारी की सारी नहीं होती, बेसिकली फ्लोट के साथ में कुछ भी ऐड नहीं होता ना, फ्लोट के साथ में कुछ भी ऐड होकर कुछ भी नहीं बनेगा। डबल के साथ में केवल लॉन्ग डबल बनेगा ना, बाकी और कुछ नहीं बनेगा। वॉइड के साथ में कुछ भी नहीं बनता, ठीक है। तो देखो क्या क्या होता है आपका, वॉइड के साथ में आपका कुछ भी नहीं बनेगा ना, डबल केवल आपका लॉन्ग के साथ में जुड़ेगा, और एक और नई डेटा टाइप बन जाएगी आपकी लॉन्ग डबल, है ना। तो क्या बन जाएगी आपकी एक नई डेटा टाइप, लॉन्ग डबल, ठीक है। अब देखो, आप देखो मैं सब बताऊंगा कि अभी क्या क्या डिफरेंस हो रहा है ना, लॉन्ग डबल और डबल अलग डेटा टाइप बन गए ना, डबल से एक और डेटा टाइप बना ली लॉन्ग डबल। अब क्या डिफरेंस है डबल और लॉन्ग डबल में, अभी देखते हैं।
फ्लोट भी आपका किसी के साथ ऐड नहीं होता ना, फ्लोट भी आपका किसी के साथ ऐड नहीं होता, बस आपका इंटीजर और कैरेक्टर ही हो जो ज्यादातर के साथ होता है। देखो इंटीजर आपका साइंड से भी हो जाता है, साइंड इंटीजर भी होता है, अनसाइंड इंटीजर भी होता है, शॉर्ट इंटीजर भी होता है, और आपका लॉन्ग इंटीजर भी होता है। इंटीजर के चारों बनते हैं, ठीक है। कैरेक्टर में क्या होता है आपका, साइंड और अनसाइंड ही होता है केवल, है ना, उसमें लॉन्ग और शॉर्ट नहीं होता कैरेक्टर में, ठीक है। तो ये सारे जो आपके कॉम्बिनेशंस ऐसे बन जाते हैं, ठीक है, ये सारी टेबल जो है आपको वहां दे रखी है बुक के अंदर, लिखेंगे तो थोड़ा टाइम वेस्ट होगा, बस मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ कि क्या क्या होता है, ठीक है। तो इंटीजर चारों के साथ ऐड हो जाता है, कैरेक्टर केवल साइंड और अनसाइंड के साथ ऐड होता है, शॉर्ट फ्लोट किसी के साथ नहीं होता, डबल में लॉन्ग डबल हो जाता है, और वॉइड, ठीक है। तो चलो टेबल पर ही चलते हैं, टेबल पे ही मैं आपको बता देता हूँ सारा कि क्या होता है ना, टेबल में सारा लिखा हुआ है, वहीं से ही बता देते हैं फटाफट, टाइम भी ज्यादा नहीं है हमारे पास। सो लेट मी शेयर द स्क्रीन। देखो ये आ गए, और देखो हम इस टेबल पर चलते हैं सीधी, है ना। अब ये देखो ये टेबल है ना, पहले आप वो रेंज की बात छोड़ दो, केवल आप ये साइज की बात करो कि ये आपकी डेटा है। देखो कैरेक्टर की साइज जो होती है 1 बाइट होती है ना, कैरेक्टर जो होता है उसकी साइज 1 बाइट होती है, लेकिन अनसाइंड कैरेक्टर की साइज भी 1 ही बाइट होगी ना। अब इसमें अंतर क्या होता है ये बाद में बात करेंगे, अभी केवल यही देखो ना, टाइम नहीं है हमारे पास, तो बाद में नेक्स्ट क्लास में मैं बता दूंगा साइंड और अनसाइंड में क्या अंतर होता है। तो ऐसे ही देखो कैरेक्टर के आगे साइंड भी जुड़ गया, अनसाइंड भी जुड़ गया, और तीनों की साइज 1 बाइट ही होती है ना, लेकिन फिर डिफरेंस क्या होता है, डिफरेंस नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा, ठीक है। अब देखो इंटीजर के आगे अनसाइंड जुड़ा और साइंड जुड़ गया, साइज वही रही ना, लेकिन शॉर्ट इंटीजर एक और बना उसकी साइज 1 बाइट होगी, आधी होगी, और लॉन्ग इंटीजर बनाया तो उसकी साइज हो गई 4 बाइट, ठीक है। तो साइंड और अनसाइंड जुड़ने पर साइज चेंज नहीं होती है, लेकिन अगर इंटीजर से शॉर्ट इंटीजर जाएंगे तो 1 बाइट कम हो जाएगी, और अगर इंटीजर से लॉन्ग इंटीजर पे बनाएंगे तो उसकी डबल हो जाती है बाइट। अब देखो साइज बढ़ गई, इसका मतलब वो ज्यादा रेंज कवर कर सकता है ना, ज्यादा नंबर स्टोर कर सकता है, बड़े नंबर स्टोर कर सकता है, ज्यादा का मतलब है बड़ा नंबर स्टोर कर सकता है। जैसे अगर इंटीजर कोई इस रेंज तक, सपोज इंटीजर जो है 10,000 केवल स्टोर कर पा रहा है, 10,000 से बड़ा नंबर स्टोर नहीं कर सकता, तो लॉन्ग इंटीजर उससे भी बड़ा स्टोर कर सकता है, ठीक है, ये डिफरेंस होता है। फ्लोट की साइज 4 ही होती है, फ्लोट में कोई चेंज नहीं है, डबल की 8 होती है, तो लॉन्ग डबल की 10 बाइट होती है, ठीक है। तो इस तरह से होता है ना। देखो अब यहां पर जो है, देखो इनकी रेंज भी दे रखी है कि कहां से कहां तक की वैल्यू स्टोर कर सकते हैं ना, कहां से कहां तक की। आप ये थोड़ा सा देख कर आना, हमारा टाइम खत्म हो रहा है, नेक्स्ट क्लास में हम इसके बारे में थोड़ा और बात करेंगे, और फिर जो आगे स्ट्रक्चर यूनियन दे रखा है उसको भी थोड़ा सा समझेंगे, ठीक है। तो अभी मूव करते हैं, इस टेबल को आप अच्छे से देख कर आना, आपके जो डाउट्स हैं वो लेकर आना, फिर डाउट्स डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में, और थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे जो भी रह जाती है चीजें वहां पर, ठीक है। टाइम हमारा ओवर हो चुका है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक है, थैंक यू।